सदा भवानी दाहिनी सिद्ध करे है गणेश। पांचुदेव रक्षा करे ब्रह्मा विष्णु महेश। ब्रह्मा विष्णु महेश। ब्रह्मा विष्णु महेश। जय श्री कृष्णा, जय गोविंद। आज मैं आपको होली के महापर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं दे रहा हूँ। आपका सब परिवार होली के 7 रंगों से सराबोर रहे। जैसे इंद्रधनुष समान रंगीन आपका जीवन पूरे परिवार का बना रहे। आपके परिवार में हर मौसम की तरह रंगीन बने रहे। बसंत ऋतु के पावन पर्व पे, होली के शुभ अवसर पे आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि होली का पर्व 4 मार्च को है और होली का जो दहन है वो 3 मार्च को शाम को 6:48 से 8:50 तक शुरू होती है। कोई संशय नहीं है इसमें, आपको बता दिया है। आप किसी पूछने की नहीं कि कई लोग भी मेरे पर अविश्वास है पूछने होली कब की है। कोई 2 को बता रहा है, कोई 5 को बता रहा है, गूगल 5 को बता रहा है, कैलेंडर 4 को बता रहा है, कोई 2 तारीख को बता रहे हैं। ये होली है कब? तो आपको क्लियर मैंने बता दिया। होली जो है, होली का दहन 3 तारीख शाम को 6:48 से 8:50 का शुभ मुहूर्त है। और 4 मार्च को रंगों का त्योहार होली है। उसमें कोई भगड़ा नहीं है, कुछ नहीं है। सुबह से लेके सूर्य उदय से लेके दोपहर तक पूरा जो है होली का पर्व है, जिसे हम हर्षोल्लास में आए। अब कहानी की होली का पर्व है क्या, हम होली क्यों मनाते हैं? अब एक तो कहा तब करी प्रहलाद को हिरण्याकश्यप के पुत्र जो प्रहलाद थे उनको होलिका ने अपनी गोद में रख दिया, जलाया। जलाने की नीयत से होलिका जल गई, प्रहलाद नहीं जले। वो तो ठीक है, होली का दहन शाम को हो गया। फाल्गुन शुक्ल पक्ष पूर्णमासी की चतुर्थी तिथि का ये हो गया। लेकिन कुछ 4 तारीख हम होली क्यों मनाते हैं? और होली मनाते कलरफुल होली मनाते हैं, रंगों का त्योहार मनाते हैं। इसके आपको क्या पता है इसके बारे में? नहीं है तो आपको मैं आज बताता हूँ। और फिर ठीक है, दूसरी बात इसी हम प्रहलाद से लेके चलते हैं कि प्रहलाद को लेके होली मनाते हैं तो उसमें भगवान कृष्ण का रूप क्यों मानते हैं हम? होली वृंदावन की क्यों मनाते हैं? होली बरसाना की क्यों मनाते हैं? और होली के आगे हम सारे गाने भगवान कृष्ण के ही क्यों गाते हैं? इसके पीछे आपको बताते हैं, ध्यान से सुनिए। कथा है ये द्वापर युग की। भगवान कृष्ण जो थे बहुत सुंदर नहीं थे, सांवले थे, करिया थे, सावले रंग के, काले रंग के थे। और जो राधा रानी थी वो बहुत सुंदर थी, गोरी थी। तो जैसे कि बसंत ऋतु के बाद हर उस टाइम था कि हर घर घर जाके फाग गाते थे। फागुन आता है तो फाग गाते हैं, गाना गाते हैं। ऐसे ही कृष्ण फाल्गुन शुक्ल पक्ष के जब शुरू हुआ तो हर घर में फाग गाने लगे, क्योंकि उस टाइम भगवान कृष्ण साक्षात नारायण अवतार गोकुल में हुए थे। तो नंद बाबा के घर में दिन रात उत्सव ही उत्सव हुआ करता था। वहां नाना प्रकार के साधु संत ब्राह्मण देवी देवता इंद्र अनेक प्रकार के लोग, अनेक देवता लोग अनेक अपनी रूप बदल करके, अपना वेश बदल करके वहां भगवान कृष्ण के दर्शन करने के लिए आते थे। और अब हमारे तो भगवान है वो, यशोदा के लिए तो नंदलाला थे, कान्हा थे, तो उनको मस्करी करते थे। एक बार जब ऐसे उनके फाग खेलने के लिए आए तब सखिया मिले तो कान्हा के मन में हो गया कि मैं इतना काला क्यों हूं और राधा रानी गोरी क्यों है।
तो अब लोग कृष्ण को चुनाने लगे, कान्हा वो तू तो करिया है, काला है, राधा गोरी है। उनकी जो सखी सहेली भी, तो कृष्ण को बात अच्छी नहीं लगी। बच्चे तो थे, उनने क्या किया कि तू बोला राधा तो इतनी गोरी है, सही में इतनी गोरी है, लाए कलर लाए, पूरा उसका रंग लगा दिया, ले अब गोरी होगी तू गोरी, अपने अब तू मेरी जैसी होगी, जैसे मैं हूँ सांवला ऐसे आप भी सांवली हो गई है। राधा रानी को गुस्सा आया, राधा रानी उनको लठ से मारने आ गए, गुस्से में बच्चे थे, मारने के लिए आगे उनको लठ से। लेकिन फिर सखा आपस में देख के एक दूसरे सखा को भी तो होली लगाने लगे, रंग लगाने लगे कि होली है रंग। अब बरसाना ये बात बरसाना पहुंची तो एक दूसरे से लगाते थे, आज लगाते चले गए, हफ्तों का त्योहार बन रही, लोग गाना गाते एक दूसरे को रंग लगाते, किसी को रंग लगाते, और रंग कलरफुल रंग, लाल पीला हरा सफेद सारा रंग कर रहे थे कि जिसमें गोरे और काले का भेद ही ना रहे। यह है होली का त्योहार। कृष्ण कहते हैं ना तू गोरी न मैं काला, जैसा मैं वैसे तू हो राधा। और जो सखियां हैं आपस में गोप ग्वाल, वो आपस में रंग लगा के मस्खरिया करने लगे। फिर कोई इसको पानी डालता, कोई गोबर फेंक दे। और बरसाना वालों की बात ये बता कि कृष्ण ने हमारी राधा रानी को रंग लगा दिया। वो वहां से लठ लेके आए, वहां लठ की होली खेलते, उन्होंने फिर खूब लठ बजाए, गोप ग्वालों पे खूब लठ बजाए। तो भगवान कृष्ण उन लट्ठों के साथ खेलते हुए होली का आनंद लेते हैं। तो बरसाना में 7 दिन पहले से लठबाज होली चलती है वहां पे। और फिर भगवान जब 7 दिन पूरे हो गए, 8वें दिन टेसू के फूलों की भगवान कृष्ण ने सबको जो है होली का रंग खेला। तो भगवान कृष्ण की इस लीला के लिए ही होली का त्योहार मनाया जाता है, फाग गाए जाते हैं। दूसरा, शिवरात्रि जब भगवान शंकर जी का विवाह हुआ, उसके बाद भी हर घर में, ये आप सतयुग की बात बता रहे हैं आपको, जब भगवान कृष्ण का विवाह, शंकर जी का विवाह हुआ, शिवरात्रि के बाद हर चारों तरफ खुशहाली खुशहाली फैल गई कि यहाँ रिद्धि सिद्धि शंकर जी के घर में आ गई, कैलाश पर्वत आ गई। तो पूरे मंडल में, पृथ्वी लोक में खुशहाली छा गई। तो लोग उस दिन से खुशी के मारे भगवान शंकर जी के भाग गाने गाते थे, भगवान कृष्ण के गाने गाते हैं, और बड़े हर्षोल्लास से प्रसन्न मन से होली का त्योहार मनाते हैं। तो होली भगवान कृष्ण और माँ राधा रानी के प्रेम का सबसे पहला एक सुंदर चरित्र है जो हम मनाते हैं हंसी खुशी का। 7 रंगों से होली का सराबोर कर खेलते हैं। उस दिन से होली का त्योहार मनाया जाता है और फाल्गुन पूर्णमासी के दिन इसका फिर समापन हो जाता है। फिर उसमें लास्ट में होली खेल के चले जाते हैं। ये कई तरह की होली है, कई बरसाना में, फिर धीरे धीरे होली का रंग खेल चलना आगे बढ़ता चले गया। बरसाना गया, मथुरा गया, वृंदावन गया, फिर पूरे भारतवर्ष में इसका त्योहार मनाया जाने लगा। हर भगवान हर देवताओं का त्योहार मनाया जाता है। यहाँ तक कि होली के 5 दिन तक ये त्योहार मनाया जाता है। जिस दिन रंग खेल उस दिन से 5 दिन तक होली का त्योहार मनाया जाता है, जिसे कहते हैं रंग पंचमी। ये पंचमी जो है, जो त्योहार है होली का, पूर्णमासी के दिन पृथ्वी लोक पर, पड़ुए के दिन पृथ्वी लोक पर खिलाता है। इसे 5वें दिन पंचमी के दिन देवता लोग खेलते हैं, उसे कहते हैं रंग पंचमी। देवता लोग उसमें होली खेलते हैं। टेसू के फूलों की अप्सराएं गान गाती हैं, सुंदर भजन गाते हैं, और इसमें भगवान कृष्ण के भजन, भगवान शंकर जी के भजन गा करके, गाने गा करके, मधुर मधुर संगीत गा करके आनंदित होते हैं। और होली के दिन मीठे मीठे पकवान बनाते हैं। कोई पकौड़ी बनाता है, कोई गुजिया बनाता है, कोई मिठाई बनाता है। शंकर को मानने वाले भांग बनाते हैं, भांग पीते हैं, और कोई भोलेनाथ को मनाने वाला शराब भी पीता है। तो ये त्योहार पहले था समानता में, समानता का त्योहार था। जैसे राधा गोरी, कृष्ण काले, सबको रंग दिया था, एक जैसे हो गए। इसलिए जो था कि जो भी बुराई थे आपने जीवन में, कहते थे आपस में कटवास है, होली के दिन सब लोग मिलके उस बुराई को खत्म करके सब प्रेम से मिलते हैं। कसम लेते हैं कि आज के बाद हम जो भी हमारे साल भर में कटुता हुई, बुरा का हुआ, लड़ाई झगड़ा हुआ, होली के दिन हम सब छोड़ करके हम सब एक हो जाते हैं। सब गले मिलते हैं, एक दूसरे को रंग लगाते हैं। जैसा मैं वैसा तू, न तेरे में भेद न मेरे में भेद, हम एक ही रंग में रंग जाते हैं। तो इसी का नाम है होली।
उम्मीद करता हूँ आपसे, आप भी अपने जीवन में जो वर्ष भर आपने जितना जो भी बैर किया है, बुराई करी है, लड़ाई झगड़ा किया है, सबको खत्म करके प्रेम से सबसे मिलिए, अपने बड़ों के चरण छुइए, छोटों को आशीर्वाद दीजिए और सबको रंग लगाइए। ना कोई बड़ा ना कोई छोटा, सब एक जैसे हैं, एक रंग में हम रंगेंगे, एक जैसे रंगेंगे और इसको आगे से प्रेम बनाएंगे। अगले साल फिर जो है हम जब कटुता छोड़ के प्रेम का भाव है, ना तू बड़ा ना मैं बड़ा, सबसे बड़ा हमारा हृदय का भगवान बड़ा। तो होली में सबसे प्रेम से मिल करके, कटुता छोड़ करके, यही होली का त्योहार है, यही होली का संदेश है कि हम सब मिल करके एक भाव में रहें, एक जैसे रहें, प्रेम से रहें। तो आजकल होता उल्टा है। आजकल तो लोग पहले बहुत प्रेम से बोलते हैं, उस दिन मौका ढूंढते हैं बदला लेने का, होली के दिन फिर पी के लड़ाई झगड़ा करते हैं, मारते पीटते हैं, दुश्मनी को बढ़ा देते हैं, दुश्मनी खत्म करने की बजाय ये उसका प्रायवाचित विलोम कर देते हैं। ऐसा नहीं होता। जो भी कटुता है, लड़ाई झगड़ा है, होली के दिन सब खत्म करके प्रेम भाव से, प्रसन्न मन से सबको गले मिलिए और अपने मन में संकल्प कीजिए, आज के बाद अगर मेरे छोटू ने मुझसे कोई अपराध किया है, उनको मैंने क्षमा कर दिया, और बड़ों ने से अगर मेरे से बड़ों के लिए कोई खप्पा, कोई गलती हो गई, अपराध हो गया, उनसे हाथ जोड़ के हम क्षमा चाहते हैं। आज कल हम सब एक रंग में रंगते हैं, न तेरी न मेरी, सब एक समान होली के रंगों में। आप सबको होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। जैसे इंद्रधनुष के सातों रंग एक साथ सौंदर्यप्रद होते हैं, ऐसे ही आपका जीवन भी सप्त रंगों से सराबोर रहे, भरा रहे, आपके घर प्रसन्नता रहे, खुशहाली रहे। इसी उम्मीद के साथ जय श्री कृष्णा, जय गोविंद, जय गोपाल। आप मंगलमय रहें, शुभकारी रहे। आपको होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सबको सदा भगवान की कृपा पर बनी रहे। जय श्री कृष्णा, जय गोविंद, जय गोपाल।